दोस्तों इन पक्षियों की आवाज सुनकर आप डर जाओगे, भाग तो पक्का ही जाओगे। पिया, इसकी आवाज को स्लो मोशन में अगर सुनोगे तो ऐसा लगेगा जैसे एम्बुलेंस या पुलिस की गाड़ी की आवाज हो। नंबर 2, व्हाइट बेलबर्ड। जैसे ही ये आवाज निकालेगा तो आपको लगेगा कोई अलार्म या डोरबेल बज रही हो। नंबर 3, लाफिंग कुकाबूरा। ये अपनी आवाज निकालता है तो ऐसा लगता है जैसे जंगल में कोई चुड़ैल जोर जोर से हंस रही हो। नंबर 4, लून। अगर रात में ऐसी आवाज सुनाई दे तो डरना मत, क्योंकि ये आवाज भूत की नहीं बल्कि लून की होती है। नंबर 5, कीवी। इसकी आवाज सुनकर तो पक्का डर जाओगे।